हेलो गाइस, लेट्स मेक सोयाबीन चिली। सोयाबीन को बॉईल कर लो और एक्सेस वाटर निकाल लो। फिर डालो 2 स्पून मैदा, ब्लैक पेपर, मिक्स इट एंड फ्राई इट अंटिल इट टर्न्स क्रिस्पी। कढ़ाई में डालो तेल, क्रस्ट, गार्लिक, चिलीज और अनियन, कैप्सिकम, सम सॉसेस, सोया सॉस, शेजवान, रेड चिली, टोमेटो, विनेगर। मिक्स इट और सोयाबीन डाल के अच्छे से मिक्स कर लो एंड इट्स रेडी, टेस्टी सोयाबीन चिली। Do like, share and subscribe. Thank you.